बहुत रिफाइंड इंजन है। 350 लेके थोड़ी जल्दबाजी करते हैं। तो यार गाइस, सामने रॉयल इनफील्ड का शोरूम बहुत ही ज्यादा सजा के रखा हुआ है यार। मुझे देखनी यार मैच्योर आई है कि नहीं 350। कितने मॉडल इसमें? 3 मॉडल्स हैं। कौन से फायरवॉल, स्टेलर और सुपरनोवा। फायरवॉल, स्टेलर और सुपरनोवा। फायरवॉल है वो जो बेसिक है। स्टेलर में आपको एक्स्ट्रा जो बैकरेस्ट दिया है। स्टेलर में बैकरेस्ट और रॉयल इनफील्ड का लोगो है चेंज है। उसके बाद साइलेंसर जो है वो क्रोम फिनिशिंग में दिया है। अच्छा। और जो है सुपरनोवा वो डुअल शेड में है कलर। सुपरनोवा अभी यहाँ पे नहीं, अभी वो हाँ वो बाहर गई ब्लू वाली वो जो है ओके। वो डबल शेड में है। और ये जो अभी जो गाड़ी आई है ये आप चाहे उस तरह से कंपनी से मॉडिफिकेशन करवा के इसको मंगवा सकते हो, ऑर्डर करवा सकते हो। रॉयल इनफील्ड का एक ऐप आया मेक इट योर्स। उस ऐप से डालकर आपको जो चेंजेस करना है, सीट चेंज करना है, साइलेंसर चेंज करना है, आप इसको कस्टमाइज कर सकते हैं, विंडशील्ड लगा सकते हैं। ओके। इसको मतलब फायरवॉल, स्टेलर सबको। सुपरनोवा में आपको विंडशील्ड इनबिल्ट ही आएगी। इसमें क्या कलर्स कितने हैं? फायरवॉल में 2 है, रेड और येलो। रेड और येलो फायरवॉल। स्टेलर में है ब्लू, जैसे कि स्टेलर ब्लू, मैट ब्लैक है और ब्राउन कलर है। और सुपरनोवा में है ब्लू और ब्राउन डुअल शेड। और कस्टम भी करवा सकते हो, जैसे स्टेलर में आपको जो मैट ब्लैक है वो ग्लॉसी ब्लैक भी आ सकता है। और सुपरनोवा में भी है सिल्वर कलर ऐड है। मतलब ऐप पे आपको सब दिखा देगा। तो यार गाइस, आज हम चला रहे हैं मैच्योर 350। फर्स्ट लुक में यार इसका मीटर कंसोल है। ये डिजिटल है ना दोस्त? ये डिजिटल है। अच्छा, नेविगेशन साठी। ओके, ओनली इंडिकेशन है। ओके, ये भी चेंज किया ना यार दोस्त। ये रोटी ठीक है बाइक ऑन के लिए, ये चेंज मस्त है यार। इकडून जायचं यार। बहुत सॉफ्ट है बाइक बहुत सॉफ्ट है। क्लासिक जैसा नहीं है, बहुत पूरा इंजन है यार। बहुत रिफाइंड इंजन है। बिल्कुल भी वाइब्रेशन नहीं, बिल्कुल भी नहीं। अभी ऐसा लग रहा है कि शायद मैंने थोड़ी जल्दी कर दी 350 लेकर। सिग्नल्स लिए ना अभी 3 महीने हुए। ये कौन सा वर्जन है? सुपरनोवा। ये सुपरनोवा है ना, टॉप वेरिएंट। राइट। भाई साहब, आप लग रहा है कि मैंने शायद गलती कर दी, 350 क्लासिक लेके थोड़ी जल्दबाजी कर दी यार। इसका वेट कितना है? वेट अभी तक देखा नहीं,
लेकिन कम ही है, क्योंकि क्लासिक से बहुत लाइट है। अंदर लेना है। गाइस ये येलो है, ये ब्लैक साइलेंसर के साथ आती है, इसका एग्जॉस्ट ब्लैक है। ये वाली ब्लू, इसका यार क्रोम फिनिश है। और ये वाली रेड है, रेड भी यार ब्लैक में आता है एग्जॉस्ट। बट यार भाई यार ऐसा लग रहा है मुझे कि मैंने क्लासिक 350 लेके थोड़ी जल्दबाजी कर दी, क्योंकि ये बाइक बहुत ज़्यादा हल्की है। इसे डिटेल में डिस्क्रिप्शन में आपको दूंगा, थोड़ा वॉइस ओवर रहेगा या फिर साइड में ही कहीं भी मैं डाल दूंगा कि पूरा इसका जो डिस्क्रिप्शन है वो पूरा मैं डाल दूंगा, आप वो देख सकते हो। यार ये था सुपरनोवा का साउंड। तो यार गाइस, कैसी लगी आपको मीटियोर 350? यार कसम से ये बाइक अगर आप लेते हो ना तो ऐसा लगता है यार ड्रीम्स कम ट्रू हो सकता है, बोल सकते हैं यार। तो यार गाइस देखो, बाइक चला के ना यार बहुत ही मज़ा आ गया। इतना रिफाइन इंजन था ये बाइक का, मतलब अभी तक कोई भी आप रॉयल इनफील्ड की कोई भी बाइक ले लो उसमें बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन होता था। जो BS6 में थोड़ा सा कम हुआ था लेकिन वाइब्रेशन है। लेकिन यार ये जो बाइक है ना, आपको कितना सा भी वाइब्रेशन नहीं लगेगा। 350 cc है लेकिन यार इतना वाइब्रेशन नहीं है जितना क्लासिक में है, थंडरबर्ड में था और बाकी के गाड़ियों में है। यार मुझे तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आई मीटियोर 350। तो यार गाइस ये डिटेल्ड रिव्यू नहीं था, थोड़ा ओवरव्यू था, लेकिन आपको प्राइस की जानकारी मैं दूंगा। नीचे शो हो रही होगी, हर एक मॉडल की प्राइस नीचे शो हो रही होगी। और जो मैंने वीडियोस लिए उसके बीच में भी मैंने प्राइसिंग डाली है, जो एक ऑन रोड प्राइस है। मैं एक काम करूंगा, उसके आगे मैं एक शोरूम और ऑन रोड प्राइस लिख के दूंगा, तो आपको एक शोरूम कितना है और ऑन रोड कितना जाती है वो समझ में आ जाएगा हर एक मॉडल का। तो वैसे तो थ्री वेरिएंट्स है इसमें। सर गाइस आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही है तो लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो और नीचे जो लाल बटन दिख रहा है उसको भाई प्रेस कर दो। सब्सक्राइबर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और देखो ऐसा है कि सब्सक्राइब अगर आप करते हो, किसी को लगता है कि पैसा कट होगा या पैसे चले जाएंगे, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। आप बेखौफ होकर सब्सक्राइब कर सकते हो, आपका 1 रुपये भी कहीं भी नहीं जाने वाला है, आपको कोई भी सब्सक्रिप्शन चार्जेस ऐसा कुछ नहीं लगने वाला है। तो यार गाइस सब्सक्राइब कर दो चैनल को अपने। ये वीडियो की स्टार्ट थोड़ी सी अलग थी
हमेशा मैं कहता हूँ कि आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल PLM व्लॉग पर। और ये सब आज ऐसा कुछ नहीं था, जस्ट मन में आया, सामने रॉयल एनफील्ड का शोरूम दिखा और बस मैं घुस गया उसके अंदर। मैंने पूरा प्राइस लिस्ट किया है, उसका फोटो है मेरे पास, तो वो प्राइस लिस्ट में वीडियो में कहीं पे डाल दूंगा, आपको दिख जाएगा। जैसे मेरे कहने के पहले आपको प्राइस लिस्ट दिख चुका होगा। तो ये प्राइस थोड़ा सा वेरी कर सकता है, आप कौन से सिटी में हो, कहाँ से हो, तो उस हिसाब से आप आपके अपने पास वाले शोरूम में जाके आप चेक करवा सकते हो कि आपको इसकी प्राइस कितनी पड़ने वाली है। क्योंकि देखिए ये नासिक का प्राइस है, तो नासिक में ऑन रोड कितने तक जाएगी ये आपको पता चल गया है। तो यार गाइस, इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं और मिलते हैं किसी नए ब्लॉग में। सब्सक्राइब कर लीजिए यार आपके अपने चैनल PLM ब्लॉग को। चलिए बाय बाय, सी यू, मिलते हैं किसी नेक्स्ट ब्लॉग में।